वेलकम फ्रेंड्स, आचार्यम पर आपका स्वागत है। दोस्तों, महर्षि सांदीपनि राष्ट्रीय वेद विद्या प्रतिष्ठान उज्जैन MSR VVP की तरफ से ये नोटिस आ चुकी है कि किनको किनको स्किल टेस्ट देना है और किनको देना है टाइपिंग टेस्ट। दोस्तों, इसके पहले जो एग्ज़ाम हुआ था उसके बाद का ये नोटिफिकेशन है, 21/7/2023 को जारी हुआ है। महर्षि सांदीपनि राष्ट्रीय वेद विद्या प्रतिष्ठान उज्जैन में सीधी भर्ती से विभिन्न पदों हेतु आयोजित लिखित परीक्षा के आधार पर सूचीबद्ध अभ्यर्थियों के कौशल परीक्षा के संबंध में। तो इसमें दोस्तों जो वैकेंसी पब्लिश हुई थी, जिसमें सहायक निदेशक के 2, सहायक के 1, कनिष्ठ हिंदी अनुवादक के 1, कनिष्ठ लिपिक के 5 और MTS के 3 पद जो भरे जाने थे, तो उनका टाइपिंग परीक्षा और कौशल परीक्षा हेतु सूचीबद्ध अभ्यर्थियों की सूची इसमें संलग्न की गई है। फ्रेंड्स, यदि आपने इसमें एग्ज़ाम दिया है तो आप भी अपना नाम चेक कर सकते हैं। आइए देखते हैं कब कब क्या होना है। कनिष्ठ हिंदी अनुवादक के लिए 1 अगस्त 2023 को होगा, सुबह 10 बजे से दोपहर 1 बजे तक। स्थान वही होगा MSR VP वेद विद्या मार्ग चिंतामण गणेश पोस्ट जवासिया उज्जैन वेन्यू। LDC का भी 1 तारीख को ही होगा, 1 अगस्त को, दोपहर 2 बजे से शाम 5 बजे तक। इसी तरह सहायक का 2 अगस्त को होगा, 10 बजे से 1 बजे तक। मल्टीटास्किंग स्टाफ का भी 2 अगस्त को ही होगा, 10 बजे से 1 बजे तक। और सहायक निदेशक का भी 2 अगस्त को ही होगा, दोपहर 2 बजे से सायं 5 बजे तक। अब इसमें लिखा हुआ है कि सहायक निदेशक पद हेतु सूचीबद्ध अभ्यर्थियों के साक्षात्कार के लिए अलग से दिनांक एवं स्थान सूचित किया जाएगा। टाइपिंग परीक्षा LDC के लिए केवल होगी और इसमें अंग्रेजी टाइपिंग 35 शब्द प्रति मिनट अथवा कंप्यूटर हिंदी टाइपिंग 30 शब्द प्रति मिनट की गति से होनी चाहिए वहाँ पर, और 10 मिनट का समय रहेगा। साथ ही में इसमें मेंशन्ड है, उम्मीदवारों को हिंदी टाइपिंग के लिए यूनिकोड फॉन्ट इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड का प्रयोग करना चाहिए। कौशल परीक्षा सभी पदों के लिए होगी। कौशल परीक्षा में कंप्यूटर जागरूकता, बेसिक डाटाबेस, MS ऑफिस, नेटवर्किंग, इंटरनेट एप्लीकेशन, टैली इत्यादि होगा। टाइपिंग टेस्ट कौशल परीक्षा में उपस्थिति हेतु महत्वपूर्ण निर्देश भी यहाँ पे दिए हुए हैं, जिसमें आपको समस्त शैक्षणिक एवं अनुभव प्रमाण पत्र एवं ID की मूल प्रति लाना अनिवार्य है। दोस्तों, ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखें कि समस्त शैक्षिक एवं अनुभव प्रमाण पत्र एवं व्यक्तिगत पहचान पत्र की मूल प्रति लाना अनिवार्य है। मूल प्रमाण पत्रों के अभाव में उम्मीदवार को कौशल परीक्षा टाइपिंग परीक्षा में सम्मिलित नहीं कराया जाएगा। ये इसमें इम्पॉर्टेंट लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं लिस्ट की तरफ। इनको आप देख लीजिएगा, एक नज़र लिस्ट में देख कर लेते हैं। तो यहाँ पे जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर 5 लोगों को बुलाया गया है, जिसमें प्रवेश कुमार और अंकित कुलश्रेष्ठा, देवाशीष तिवारी, सुज्ञान गौरव और आशुतोष रघुवंशी हैं। इनको सर्वाधिक नंबर है प्रवेश कुमार का 65 100 में से, और कम है 61। यहाँ पे LDC का है, मार्क्स ऑफ 10 सबसे ज़्यादा किया है यहाँ पे सुमित ने जनरल कैटेगरी में 97, और ये लिस्ट फिर OBC की है, SC की है, और ये 62 नंबर लास्ट में है इसमें SC में। असिस्टेंट की वैकेंसी जो यहाँ पे है हर्षित हैं 78 नंबर पे, 78 मार्क्स इनको मिला है और 1 नंबर पे है सीरियल नंबर पे। इसी तरह MTS में अमित हैं OBC कैटेगरी में, लेकिन इनको अनरिजर्व कैटेगरी अलाट हुई है 91 नंबर के साथ। फिर अंजलि जोशी EWS, पवन मदारिया, मनोज कुशवाहा और लक्ष्मी पवार। इसी तरह EWS कैटेगरी में MTS में ही प्रद्युमन द्विवेदी, हर्षित कुमार शर्मा,
अंकित रघुवंशी, शेखर सिंह। ओबीसी में प्रिया सेन, अंकित पाटीदार, कपिल चंद्रवंशी, विनोद पाटीदार और प्रिंस वर्मा। अनारक्षित श्रेणी के अंतर्गत विभिन्न आरक्षित श्रेणियों से संबंधित और शॉर्ट लिस्ट किए गए उम्मीदवार को उनकी संबंधित आरक्षित श्रेणियों के लिए भी विचार किया जाएगा, ऐसा इसमें मेंशन है। फिर यहाँ पे है असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए जिनको शॉर्ट लिस्ट किया गया है। इसमें है संजीव पांडे पहले नंबर पे, एक्स सर्विसमैन है और 90 मार्क्स में से इनको मिले हैं 71। फिर गौरव जहांगीर, मिश्रा आकाश कुमार, सर्वेश द्विवेदी, रामकिशन मारू, ये इसमें दिया हुआ है। तो दोस्तों यदि आप भी देख लीजिए, ये इसकी साइट में दिया हुआ है, आपको मिल जाएगा। महर्षि संदीपनी राष्ट्रीय वेद विद्या प्रतिष्ठान की साइट से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए और मैं अपने टेलीग्राम चैनल आचार्य में अपलोड कर दूंगा, वहाँ से भी देख सकते हैं। मिलते हैं नए नोटिफिकेशन में। आप सबका दिन शुभ हो और जिनको स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया है उनको हमारी तरफ से शुभकामनाएं। मिलते हैं नए नोटिफिकेशन में। आप सबका दिन शुभ हो। धन्यवाद।